भारत के गांवों में पाए जाते हैं ये तीन फल जिन्हें दूसरे देशों में शायद ही उगाया जाता हो। पहले नंबर पर है ये फल जिसे आप लोग तो जानते ही होंगे, इसे जामुन कहते हैं और इस समय तो इस फल का सीजन भी चल रहा है। आपको बता दें कि जामुन सिर्फ अपने इंडिया में ही मिलती है, जिस कारण विदेशों में इसे 5 गुना दामों पर बेचा जाता है। दूसरा है कटहल, जिसकी ज्यादातर सब्जी बनाई जाती है, साथ ही इस फल को पकाकर भी खाते हैं। यही नहीं, भारत के गाँवों में इसका अचार भी बनाया जाता है जो की काफी स्वादिष्ट होता है। अब तीसरे नंबर पर जो फल है उसे तो आपने कभी ना कभी देखा ही होगा। जी हाँ, ये आंवला है। आंवले में एक सेब से 8 गुना विटामिन होते हैं। आंवले का मुरब्बा तो आपने खाया ही होगा। साथ ही कई प्रकार की दवाइयों में भी इसका प्रयोग होता है। वैसे आपके यहाँ इसे क्या कहते हैं?